ये देखो हमारे पास आई थी एक बुलेट स्टैंडर्ड 350 सर्विस के लिए, बाकी सारा काम हो गया। अब इस बंदे को क्या दिक्कत है कि साइलेंसर चाहिए इसको साउंड वाला। पहले लगा हुआ था ये नॉर्मल, जो कि ख़राब भी था, बस में आवाज़ में मज़ा नहीं आ रहा था इसको। अब हमने मंगाया इसके लिए, देखो लॉन्ग पंजाब। इसको ओपन करके और आपको साउंड सुनाता हूँ कैसा साउंड निकलता है। देखो भाई इसका साउंड ज़बरदस्ती निकलने वाला है। बुलेट में अगर ये साइलेंसर ना हो तो बुलेट का मज़ा ही नहीं आता। चलो हमने साइलेंसर लगा दिया है, अब आपको साउंड सुनाते हैं। स्टार्ट करो।